बोलता रहा भाई हमें साथ साथ। बिना बैक स्पेस कम यूज़ कर भाई। नीतीश से मैक्सिमम स्ट्रोक आने चाहिए भाई। राहुल मिस्टेक 5 से कम रहनी चाहिए अब की बार फिर से। हिमांशु कंप्लीट हो गया भाई। चेक कर इसमें कितनी गलतियां हैं, इसको ऊपर कर ले स्क्रीन पे और गलती चेक कर भाई अपनी कितनी गलती आ रही है इसमें। कोशिश कर भाई एफ वाली ना दबे। 20 वाले फिंगर ऊपर उठा भाई, 20 वाले दोनों फिंगर ऊपर रखने की कोशिश करो। जतिन मुंह से आवाज़ आने से भाई, बोल नहीं रहे। ससी भाई स्पीडली करने की कोशिश कर इसको, दबा के बीच में बार बार। साइड वाले फिंगर दब रहे हैं भाई आपके, ध्यान दिया करो भाई।